स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो और वीडियो की वॉइस रिकॉर्ड नहीं होती? चलो अब मैं बताती हूँ। सबसे पहले आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वीनियंस पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करोगे, आपको मिलेगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड, ठीक है। तो मेरे में ऑलरेडी ये ओपन है, यहाँ पे आपकी वॉइस रिकॉर्ड नहीं होगी, ठीक है। अगर आप इसको चालू कर देते हो तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो तो यहाँ पे आपकी वॉइस बाकायदा रिकॉर्ड होगी।